भैया भारत ने इतिहास रच दिया है। ये देखो ये C-295 एयरक्राफ्ट जो कि पूरी तरह से भारत में बनी है और भारत में ही चलने वाली है। ये खास तौर पे हमारे मिलिट्री या फिर आर्मी टीम के लिए बनाया गया है, क्योंकि उन्हें पहले अपने सामानों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में काफी ज्यादा परेशानी होती थी। कुछ ऐसे रेयर पॉइंट्स होते थे जो कि ट्रेन से जा भी नहीं पाते थे और प्लेन उतना ज्यादा जा नहीं पाता था। लेकिन अब ये सब भी होगा। इसकी मदद से हमारी मिलिट्री की टीम या फिर आर्मी की टीम भारत के किसी भी रेयर पॉइंट में पहुंच सकती है, चाहे वो पहाड़ी इलाका हो या फिर नदी वाला इलाका हो या फिर कैसा भी इलाका हो, वो आसानी से पहुंच जाएंगे। और ये है डबल डेकर ट्रेन जो कि पूरी तरह से इलेक्ट्रिफाइड है। दोस्तों ऐसी चीजें भारत में देख करके आपको कैसा फील होता है, कमेंट करके जरूर बताना।